ला की बनाई हुई इन पक्षियों की आवाजें सुनकर या तो आप हंसोगे या डर के मारे भाग जाओगे। नंबर 1 पिहा। इसकी आवाज को स्लो मोशन पर करने पर कुछ ऐसा लगेगा जैसे कोई एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी हो। नंबर 2 व्हाइट बेलबर्ड। ये अगर किसी शहर में जाकर आवाज लगाए तो शहर के लोगों की रूह कांप जाए, क्योंकि इसकी आवाज बिल्कुल वार्निंग सायरेंस की तरह है। नंबर 3 केसुअरी, जिसकी आवाज बिल्कुल किसी रॉयल इनफील्ड बुलेट की तरह है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।